ભારત દર વખતે આતંકી હુમલાઓ સહન કરતું હોય છે દર વખતે આતંકવાદીઓના જ્યારે જયારે હુમલાઓ થતા હોય છે ત્યારે ભારત વસુદેવ કુટુંબકમ ની વાત કરી અને સમજાવટની વાત કરતું હોય છે પણ આ વખતે કાશ્મીર પહેલગામ જે આતંકવાદી હુમલો થયો એનો જડબાતોડ જવાબ આપતું ભારત આતંકવાદી ઠેકાણો પર એર સ્ટ્રાઇપ

માધ્યમથી લોકોને યુદ્ધ સમયે કેવી કેવી રીતે ધ્યાન રાખવી કાળજી રાખવી એ માટે સજાગ રહેવા માટે પણ ચેતવણી ભારત આપી રહ્યું છે घरों में परिवार साथ बैठकर खाना खा रहे हैं शहर की गलियों में बच्चों की हंसी गूंज रही है बाजारों में चहल पहल बनी हुई है ऐसे लम्हों में लगता है कि सब कुछ हमेशा यूं ही रहेगा लेकिन जब सायरन बजता है माहौल पल भर में बदल जाता है भारत की सुरक्षा सिर्फ सीमाओं पर नहीं हमारे घरों ऐसी शुरू होती है हम सबके साथ जैसे ही सायरन बचता है माहौल पल भर में बदल जाता है सुनाई दे बिना देर किए कदम उठाए सभी लाइट्स पंखे और इलेक्ट्रॉनिक्स बंद कर दे पर्दे गिराए खिड़कियां बंद करें एक छोटी सी रोशनी भी दुश्मन को संकेत दे सकती है ये डरने की बात नहीं बल्कि जागरूक रहने की पहचान है यह हमारी उस ताकत का हिस्सा है जो हमें सुरक्षित रखती है अपने बच्चों को भी इस प्रक्रिया से परिचित कराए इसे उनके लिए एक खेल बना दे लेकिन ऐसा खेल जो जिंदगी बचा सकता है एक बच्चा तेजी से पर्दे खींचता है एक किशोर दादी की मदद करता है लाइट्स बंद करने में एक परिवार एक साथ बैठा है शांत सतर्क तैयार पूरे शहर में जागरूकता फैलती है छतों पर युवा निगाहें दौड़ा रहे हैं कहीं कोई रोशनी तो नहीं दिख रही महिलाएं पड़ोस के बुजुर्गों का हालचाल ले रही हैं और दूर हमारे सैनिक सीमाओं पर अडिग खड़े हैं शांत सतर्क निडर ये भारत है हर घर एक किला हर नागरिक एक सुरक्षा कवच अंधकार में हम घबराते नहीं हम एकजुट होते हैं शहरों से गाँवों तक एक मौन अंधेरा फैलता है डर से नहीं बल्कि एक भावना के साथ देश के प्रति प्रेम एक दूसरे की सुरक्षा के लिए समर्पण और इस विश्वास के साथ कि चाहे परिस्थिति कितनी भी कठिन हो भारत मजबूती से खड़ा रहेगा सायरन बजे लाइट्स बंद पर्दे गिराए शांत रहे मजबूत बने हम भारत के हैं भारत हमारा है वंदे मात